हेलो गाइस, मैं आ गया हूँ। आपने इसका स्पीकर का वो अनबॉक्सिंग देखा था, तो मैंने कहा था आपको 2 दिन बाद इसका रिव्यू दूंगा, डिटेल रिव्यू। तो मैंने इसको 2 दिन से बहुत अच्छे से इसको बजाया, चेक किया, सब कुछ किया। तो वही मैं इसके बारे में बता रहा हूँ आपको। और बाकी इसका अभी मैं साउंड भी दिखाऊँगा आपको, हाई वॉल्यूम, लो वॉल्यूम सब पे। और इसके ऐप के बारे में भी आपको बताऊँगा। आप साथ में जुड़े रहना, आप स्किप मत करना। अगर मेरी आवाज़ में कुछ प्रॉब्लम आई, सॉरी, कुछ इशू है, कभी बताऊंगा फिर। तो सबसे पहले जो कंपनी का 12 घंटे का बैकअप बोल रही है, वो अगर हम 60 वॉल्यूम पे और ये जो बेस वाला बटन नहीं दबाएंगे तब 12 घंटे का आएगा। अगर हम फुल आवाज़ में और उसको दबा के चलाएँगे तो ये 6 घंटे मुश्किल से चलेगा, बस 6 या 7। बाकी हम जब बीच में कभी हाई कभी लो स्पीड में चलाएँगे तो 8 घंटे 9 घंटे का बैकअप इससे मिल जाता है, जो बैकअप अच्छा है इसका। और इसका बेस भी बहुत अच्छा है और क्लियर साउंड है इसका, बिल्कुल क्लियर। और जो इसका ऐप है उसके बारे में भी लास्ट में बताऊंगा आपको मैं। तो इसका अभी हम साउंड टेस्ट करते हैं और उसके बाद में बाकी जो कुछ है बताता हूँ इसके बारे में। और आप प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना, सब्सक्राइब करना, लाइक करना। ये मेरा दूसरी वीडियो है अभी, तो प्लीज़, ठीक है सर, ओके। ये देखिए जी, मैंने इसको इससे कनेक्ट कर दिया है साउंड बार से। अब देखो मैं तो साउंड टेस्ट करता हूँ आपको। मैं उनको भी एड म्यूज़िक चलाऊँगा। अगर आपको हिंदी पंजाबी सुनना है तो आप इंस्टाग्राम पे सुन सकते हो, उसका लिंक मैंने दिया हुआ है। देखो यहाँ से मैंने दोबारा चलाऊँगा। अभी 50 वर्जन में देखो, सुनो। Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. 'Cause jumping out here, my name, got spirits alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a roll. Savannah.
wanna.
आपने ये साउंड इसका, तो मैं ये बताना चाहता हूँ, जैसे हम इसको 50 पे सुनते हैं, 60 पे सुनते हैं, इसका साउंड इस पर ऑन करके बेस हैवी आता है, अच्छा आता है, बहुत अच्छा आता है। और जैसे इसको 100 पे करते हैं, कहीं थोड़ा सा वो ख़राब तो नहीं होता, लेकिन थोड़ा बेस इसका थोड़ा कम लगने लगता है। तो 80-90 पे ये बहुत अच्छा लगता है। 50 पे, 20 पे, 30 पे, जितने मर्जी भी चलाओ, आवाज़ बहुत अच्छी है। और इसका जो ऐप है, इसका ऐप दिखाता हूँ आपको भी। इसके ऐप से हम इसको चला सकते हैं, जिसमें हम इसका बेस, ट्रैवल, वोकल सब कंट्रोल कर सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, देखो। और इसके लिए कुछ भी नहीं है, प्ले स्टोर पे जाओगे तो ये ऐप आसानी से मिल सकता है। देखो, ये क्या कहते हैं, इसको सेटिंग में जाना है यहाँ पे, और इस साउंड में जाना है ऐसे। अब ये देखो, ऑन करना है इसका, कस्टम को दबाना है और ये दबाना है ऐसे। देखो यहाँ बेस फुल किया हुआ है, तो यहाँ इसको हम बेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ से फुल पे। और ये जो वोकल है, ये वोकल है, इसको तीसरे वाला, इसको हम कहाँ पे, फुल पे है क्या ये? अच्छा ये है, ये वोकल है, हम लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं वोकल को। देखो ये बीच में रखा हुआ है मैंने। और जैसे ये ट्रैवल है, ट्रैवल को नीचे से ऊपर कर सकते हैं ऐसे। तो मतलब जैसे मुझे इसको यूज़ कर सकते हैं इसके ऐप से। और ये यहाँ पे हो गया ऐसे, ठीक है। तो इसका ऐप जो है, अभी दिखाता हूँ आपको, इसके ऐप में वो क्या कर सकते हैं। जैसे हमने अपना म्यूजिक ऐप इसमें ऐड किया हुआ है, तो उसके लिए जो 3 बिंदी दबी है यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो ये ऐड ऐप। तो हम यहाँ से अपने जितने म्यूजिक के ऐप हैं यहाँ इसमें ऐड करके इसी से चला सकते हैं, इसी सेटिंग से, इसकी सेटिंग से। और क्या कहते हैं इसमें, और ये देखो माई लाइब्रेरी, जो आपका कोई भी ऐप में गाने होंगे ना इधर उधर ऐसे में, वो सब यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ से आप चला सकते हो उनको, कोई चक्कर नहीं, बहुत आसान है। तो इसका ऐप से आप चलाओगे तो इसका मतलब इसके बेस को, ट्रैवल को, वोकल को अच्छे से आप कस्टमाइज कर सकते हो। और ये आपको प्ले स्टोर पर मिलेगा। अभी दिखाता हूँ आपको, कहाँ गया, सोनी म्यूजिक सेंटर ऐप, ये है भाई। को करना कुछ नहीं, ब्लूटूथ ऑन करोगे, इसको ऐप को खोलोगे, अपने आप कनेक्ट का ऑप्शन आएगा, कनेक्ट कर सकते हो। कोई ऐसे में कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत आसान है। और यहीं से अपना, यहाँ से म्यूजिक सेटिंग से अपना कस्टमाइज कर सकते हो इसको। और यहाँ से माई लाइब्रेरी में अपने जो पर्सनल गाने किसी भी ऐप में वो यहाँ पे सीधे आ जाएंगे, आप यहीं से चला सकते हो उनको। तो ये जो सिस्टम होता है, जो फंक्शन होता है, ये महंगे जैसे JBL और सोनी इनमें नहीं आता है, और ये छोटे मोटे स्पीकर में नहीं आता। तो ये सोनी है, तो इसकी जो आवाज़ है बिल्कुल क्लियर है, साउंड है जिसका बिल्कुल क्लियर है। और भी स्पीकर आते हैं 20 वोल्ट के, 5-5, 2,000 के भी आते हैं, लेकिन उनका मुकाबला ये है कि सोनी है जो इसकी जब आवाज़ बहुत प्यारी है, आप इसको घंटों सुनते रहोगे, बोर नहीं होगी आप इससे। बाहर ले जाओ, अंदर लाउड बहुत है ये, 80-90 तो बहुत लाउड हो जाता है। मैंने इसमें मूवी देखी है, मूवी देखने में मज़ा आता है इसमें बहुत। चाहे गाने सुन लो, कुछ भी कर लो, सब कुछ कर लो, बहुत मज़ा आता है इसका। तो बस ये है कि प्राइस का जैसे 12,000 है तो वो थोड़ा ज़्यादा लगा मुझे। अगर जैसे 8,000, 7,000 भी होता, 6,000 होता तो अच्छा था। लेकिन क्या अगर सोनी के कोई भी स्पीकर आते हैं जैसे छोटे छोटे आते हैं, वो 4,000, 5,000 के आते हैं। तो सोनी का आते ही सबसे महंगा है। जो इसको पसंद करता है वो इसके पैसे नहीं देता, फिर वो फिर ये लेते ही लेता है, सोनी ही लेता है। अब जैसे मैंने लिया है, और शौक़ है मुझे भी ये, अब मैं कभी आगे जाके इतना बड़ा आदमी तो नहीं हूँ, मैं अभी शुरुआत की है मैंने, धीरे धीरे आगे मैं JBL का भी लूँगा, ट्रीबेट का भी लूँगा, फिर साउंड कंपेरिजन भी करूँगा, लॉन्ग टर्म रिव्यू भी दूँगा। तो मुझे सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो, लाइक करो, तो मेरा साथ दीजिए आप प्लीज़। तो मैं अच्छे से अच्छा कंटेंट आपको दिखाऊँगा। तो ये चीज़ें ऐसी होती हैं, आप लोग खरीद लो फिर बाद में पछताओ, तो इसलिए हम खरीदते हैं। इसको खरीदेंगे, आपको दिखाएँगे, बताएँगे क्या अच्छा है क्या बुरा है, कंपेयर करेंगे कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है, तो उसके बाद आप आराम से खरीद सकते हो। तो अपने पैसे आप सही जगह पर लगा सकते हो। तो मैं आपको 1,000, 500 से लेकर 10,000, जितना मेरा बजट बनाऊंगा, जितना मुझे आप कामयाब करोगे, तो अच्छे से अच्छे मैं आपको ले आकर दिखाऊंगा और सब कुछ क्या बताऊँगा। बाकी मुझसे कोई इसमें गलती होगी हो तो कुछ भूल चुक होगी, कुछ नहीं बता पाया, तो आप मेरा कमेंट ऑन हो तो कमेंट में पूछ सकते हो, तो मैं आपको सब कुछ बता दूँगा। मैंने अमेजोन से लिया था 12,000 का, इस समय 11,000 का है, मैं सेल लगी 9,000 का लिया था। तो मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बार बार बोल रहा हूँ, सॉरी, अभी मैं नया, मुझे इतनी नॉलेज नहीं कितने का क्या बोलना है, तो मुझे सपोर्ट करो। तो ये वीडियो मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ, ठीक है, ओके, बाय।